आईसीसी टी20 बैटिंग रैंकिंग रे सब खेलाड़ी को पछरे पकाई नंबर 1 स्थान ग्रहण करिसंती आमर भारतीय खेलाड़ी किए से खेलाड़ी जदि जानिया पई चाहुचंती वीडियोटी को शेष जाए निश्चित भाव में देखंतु। तो फ्रेंड्स जमिति आपण माने जानिथिबे कि भारत और बांग्लादेश मध्य जो मैच चलीथिला सेथिरे तो भारत विजय हासिल करि पारिछि। एही मैच रे भारत विजय हासिल करिवा सहित आमर भारतीय बैट्समैन जे कि नंबर 1 रैंकिंग रे पहुंची पारिचंती टी20 बैट्समैन भाव में। तेबे से बैट्समैन जनक किए एवं आमर भारतीय युव बॉलर मध्य जे कि वर्तमान बहुत भल प्रदर्शन करुचंती जे कि वर्तमान सबुठु अधिक विकेट रे 2 नंबर स्थान ग्रहण करिसंती। खेल तो सब बेले लागि रहिछि एवं खेल रे हार जीत मध्य रहिछि। ता सहित खेलाड़ी माने मध्य केउ खेलाड़ी केबे भल खेलुछंती तो केबे खराब प्रदर्शन करुछंती। तेबे ଏହା सहित जेमिति आपण माने जानथिबे कि सूर्य कुमार यादव जे कि वर्तमान बहुत भल फॉर्म रे अछंती एवं बहुत दमदार भाव में खेल प्रदर्शन करुचंती जहार बैटिंग को देखि बॉलरंकर निद हजि जाउछि। सूर्य कुमार यादव बैटिंग करुथिबा समय विरोधी दलर कैप्टेन केमिति फील्ड सजैबो ताहा मध्य चिंता करि पारु नाही। तेबे सूर्य कुमार यादव भारत और बांग्लादेश मैच सरिया परे पाकिस्तान रो मोहम्मद रिजवान को पछको हटाई टी20 बैट्समैन रे नंबर 1 रैंकिंग रे स्थान अधिकरण करिसंती। सूर्य कुमार यादवंकर टी20 रैंकिंग 863 रही बेले मोहम्मद रिजवानकर 842 पॉइंट रही। टीम इंडिया रो बैटर सूर्य कुमार यादवंकर जलवा एबे पड़िया रे बॉलरंकर निद हो जाउछि। से पेसर बॉलर होंतु किंबा स्पिनर पड़िया रे चारि दिग को रन वर्षा करिवारे आदौ कुंठावत करंती नाही सूर्य कुमार। तेबे चलित वर्ष टी20 फॉर्मेट रे कैरियर श्रेष्ठ फॉर्म रे अछंती सूर्य कुमार यादव। सामना टीम बॉलर मानकर धज्जिया उड़ाइबा सहित मैच को एकाकी जिताई देउछंती। अवश्य से दल रे विलंब रे सुजोग पाइले तथापि चमत्कार बैटिंग एवं नियारा बैटिंग शैली पाई से एबे समस्तंकर फेवरेट हे जाउछंती एवं तांको मध्य मिस्टर 360 को जाउछि इंडियन भाबरे। एवं एहा सहित इंडिया रो युवा बॉलर अर्शदीप सिंह जे कि वर्तमान 2022 रो टी20 रैंकिंग रे अधिक विकेट हासिल करिथिबा 2 नंबर स्थान अधिग्रहण करिसंती। तेबे आपण माने कमेंट माध्यम हमको निश्चित भाव जणांतु आपनकर फेवरेट बैट्समैन किए आउ फेवरेट बॉलर किए। से पर्यंत रहिली नमस्कार जय जगन्नाथ।